जब मैंने ये बछड़ा देखा तो मुझे पता लगा कि मंडी में जो लूट मार मची हुई है वो इसी बछड़े की वजह से मची हुई है। मैं आपको दिखाता हूँ हाफिज कैटल फार्म का असली हीरो। बहुत ज़बरदस्त 3 कलर में मिक्स जानवर है, ब्राउन, ब्लैक और वाइट। ओए होए क्या ज़बरदस्त है। जानवर लेना है तो भाई इस दफ़ा आप हाफिज कैटल फार्म आएँ, विज़िट करें। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़बरदस्त, बहुत मुनासिब कीमत में आपको जानवर मिलेगा। जानवर लेना है नाज से लो, अंदाज से लो, सिर्फ हाफिज कैटल फार्म से लो। ओए माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त जानवर हैं यार यहाँ पे, तो मैं तो देख के ही हैरान हो गया।